एकोंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैभम गुरु प्रसाद जप आदि सच जुगाद सच है भी सच नानक हो से भी सच सोचे सोच न हो वही जे सोची लखवार चुप्पे चुप न हो वही जे लाए रहा लगतार पुखिया पुख न उतरी जे बन्ना पुरिया पार सहस्यान पालक हो हे ता इक न चले नाल किव सचियारा होई किव कूड़े तुटे पाल हुक्म रजाई चलना नानक लिखिया ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਭੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਭੀ ਸੱਚ ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਸੋਚੀ ਲੱਖ ਵਾਰ ਚੁੱਪੈ ਚੁੱਪ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਲਾਇ ਰਹਾਂ ਲਿਵਤਾਰ ਭੁੱਖਿਆ ਭੁੱਖ ਨਾ ਉਤਰੀ ਜੇ ਬੰਨਾ ਪੁਰੀਆ ਭਾਰ ਸਹਿਸ ਸਿਆਣਪਾ ਲੱਖ ਹੋ ਹੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨਾ ਚੱਲੈ ਨਾਲ ਕੇਵ ਸਚਿਆਰਾ ਹੋਈ ਹੈ ਕੇਵ ਕੂੜਾ ਤੁੱਟੈ ਪਾਲ ਹੁਕਮ ਰਜਾਈ ਚਲਣਾ ਨਾਨਕ ਲਿਖਿਆ ਨਾਲ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਆਕਾਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਹਿਆ ਜਾਈ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਜੀ ਹੁਕਮ ਮਿਲੈ ਵਡਿਆਈ ਹੁਕਮੀ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਹੁਕਮ ਲਿਖ ਦੁੱਖ ਸੁਖ ਪਾਈ ਹੈ ਕਿਨਾ ਹੁਕਮੀ ਬਖਸੀ ਸਿੱਖ ਹੁਕਮੀ ਸਦਾ ਭਵਾਈ ਹੈ ਹੁਕਮੈ ਅੰਦਰ ਸਭ ਕੋ ਬਾਹਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕੋਏ ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੈ ਜੇ ਬੁੱਝੈ ਤਾਂ ਹੋਮੈ ਕਹਿ ਨਾ ਕੋਏ ਗਾਵੈ ਕੋ ਤਾਣ ਹੋਵੈ ਕਿਸੈ ਤਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਦਾਤ ਜਾਣੈ ਨੀਸਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਗੁਣ ਵਡਿਆਈ ਆਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵਿਦਿਆ ਵਿਖਮ ਵਿਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਸਾਜ ਕਰੇ ਤਨ ਖੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜੀਅ ਲੈ ਫਿਰਦੇ ਹੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜਾਪੈ ਦਿਸੈ ਦੂਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵੇਖੈ ਹਾਦਰਾ ਹਦੂਰ ਕਥਰਾ ਕਥੀ ਨਾ ਆਵੈ ਤੋਟ ਕਥ ਕਥ ਕਥੀ ਕੋਟੀ ਕੋਟ ਕੋਟ ਦੇਦਾ ਦੇ ਲੈਂਦੇ ਥੱਕ ਪਾਹੇ ਜੁਗਾ ਜੁਗੰਤਰ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ ਹੁਕਮੀ ਹੁਕਮ ਚਲਾਏ ਰਾਹ ਨਾਨਕ ਵਿਕਸੈ ਵੇ ਪ੍ਰਵਾਹ ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚ ਨਾਏ ਭਾਖਿਆ ਭਾਉ ਅਪਾਰ ਆਖੈ ਮੰਗੈ ਦੇਹ ਦੇ ਦਾਤ ਕਰੇ ਦਾਤਾਰ ਫੇਰ ਕੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖੀ ਹੈ ਜਿਤ ਦੁਸੈ ਦਰਬਾਰ ਮੁਹਾਉ ਕੇ ਬੋਲਣ ਬੋਲੀ ਹੈ ਜਿਤ ਸੁਣ ਤਰੇ ਪਿਆਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਸੱਚ ਨਾ ਓੜਿਆਈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਮੀ ਆਵੈ ਕੱਪੜਾ ਨਦਰੀ ਮੋਖ ਦਵਾਰ ਨਾਨਕ ਏਵੈ ਜਾਣੀਐ ਸਭ ਆਪੇ ਸਚਿਆਰ ਥਾਪਿਆ ਨਾ ਜਾਏ ਕੀਤਾ ਨਾ ਹੋਏ ਆਪੇ ਆਪ ਨਿਰੰਜਨ ਸੋਏ ਜਿਨ ਸੇਵਿਆ ਤਿਨ ਪਾਇਆ ਮਾਨ ਨਾਨਕ ਗਾਵੀਐ ਗੁਣੀ ਨਿਧਾਨ ਗਾਵੀਆ ਸੁਣੀਐ ਮਨ ਰੱਖੀਐ ਭਾਉ ਦੁੱਖ ਪਰ ਹਰ ਸੁਖ ਕਰ ਲੈ ਜਾਏ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਵੇਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਰਹਿਆ ਸਮਾਈ ਗੁਰ ਈਸਰ ਗੁਰ ਗੋਰਖ ਬਰਮਾ ਗੁਰ ਪਾਰਵਤੀ ਮਾਈ ਜੇ ਹਉ ਜਾਣਾ ਆਖਾ ਨਾਹੀ ਕਹਿਣਾ ਕਥਨੋ ਨਾ ਜਾਈ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆ ਕਾਏ ਕੁਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਤੀਰਥ ਨਹਾਵਾਂ ਜੇ ਤਿਸ ਭਾਵਾਂ ਵਿਣ ਭਾਣੇ ਕੇ ਨਹਾਏ ਕਰੀ ਜੇਤੀ ਸੇਠੋ ਪਾਈ ਵੇਖਾ ਵਿਣ ਕਰਮਾ ਕੇ ਮਿਲੈ ਲਈ ਮਤ ਵਿੱਚ ਰਤਨ ਜਵਾਹਰ ਮਾਣਿਕ ਜੇ ਇੱਕ ਗੁਰ ਕੀ ਸਿੱਖ ਸੁਣੀ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆਂ ਕਾ ਇੱਕ ਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਜੇ ਜੁਗ ਚਾਰੇ ਆਰ ਜਾ ਹੋਰ ਦਸੂਣੀ ਹੋਏ ਨਵਾਂ ਖੰਡਾ ਵਿੱਚ ਜਾਣੀਆਂ ਨਾਲ ਚੱਲੈ ਸਭ ਕੋਏ ਚੰਗਾ ਨਾਮ ਰਖਾਏ ਕੈ ਜਸ ਕੀਰਤ ਜਗ ਲੇ ਜੇ ਤਿਸ ਨਦਰ ਨਾ ਆਵਈ ਤਾਂ ਬਾਤ ਨਾ ਪੁੱਛੈ ਕਿ ਕੀਟਾ ਅੰਦਰ ਕੀਟ ਕਰ ਦੋਸੀ ਦੋਸਤ ਤਰੇ ਨਾਨਕ ਨਿਰਗੁਣੇ ਗੁਣ ਕਰੇ ਗੁਣਵੰਤਿਆਂ ਗੁਣ ਦੇ ਤਿਹਾ ਕੋਈ ਨਾ ਸੁਝਈ ਜੇ ਤਿਸ ਗੁਣ ਕੋਏ ਕਰੇ ਸੁਣਿਆ ਸਿੱਧ ਪੀਰ ਸੁਰਨਾਥ ਸੁਣਿਆ ਧਰਤ ਤਵਲ ਆਕਾਸ਼ ਸੁਣਿਆ ਦੀਪ ਲੋ ਪਾਤਾਲ ਸੁਣਿਆ ਪੋਹੇ ਨਾ ਸੁਕੈ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਈਸ਼ਵਰ ਵਰਮਾ ਇੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਮੁਖਸਾ ਲਾਹਣ ਮਨ ਦੋ ਸੁਣਿਆ ਜੋਗ ਜੁਗਤ ਤਨ ਭੇਦ ਸੁਣਿਆ ਸਾਸਤ ਸਿਮਰਤ ਵੇਦ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਗਿਆਨ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਅਠ ਸੜਕਾ ਇਸਨਾਨ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਪੜ ਪੜ ਭਾਵੈ ਮਾਨ ਸੁਣਿਆ ਲਾਗੈ ਸਹਿਜ ਧਿਆਨ ਹੋ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਸਰਾ ਗੁਣਾ ਕੇ ਗਾਹ ਸੁਣਿਆ ਸੇਖ ਪੀਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸੁਣਿਆ ਅੰਧੇ ਪਾਵੈ ਰਾਹ ਸੁਣਿਆ ਹਾਥ ਹੋਵੈ ਅਸਗਾਹ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਮੰਨੇ ਕੀ ਗਤ ਕਹੀ ਨਾ ਜਾਏ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਪਿਛੈ ਪਛਤਾਏ ਕਾਗਦ ਕਲਮ ਲਿਖਣ ਹਾਰ ਮੰਨੇ ਕਾ ਬਹਿ ਕਰਨ ਵਿਚਾਰ
ऐसा नाम निरंजन होए जे को मन जाने मन कोए मन्ने सुरत होवे मन बुद्ध है मन्ने सगल भवन की सुध है मन्ने मोह चोटा न खाए मन्ने जम कै साथ न जाए ऐसा नाम निरंजन होए जे को मन जाने मन कोए मन्ने मार्ग ठाक न पाए मन्ने पत्स्यों पर गुड़ जाए मन्ने मग न चले पंथ मन्ने धर्म से तीसन बंध ऐसा नाम निरंजन होए जे को मन जाने मन कोए मन्ने पावे मोख द्वार मन्ने परवार साधार मन्ने तरै तारे गुरसिख मन्ने नानक पवे न भिख ऐसा नाम निरंजन होए जे को मन जाना मन कोए पंच प्रमाण पंच प्रधान पंचे पावे दरगह मान पंचे सोह दर राजान पंचा का गुर एक ध्यान जे को कह करे विचार करते कह करना नाही सुमार धौल धर्म दया का पूत संतोख ताप रखिया जिन सूत जे को बुझा हो वै सचियार तबलै उपर केता भार धरती होर प्रह होर तिसते भारत लै कवन जोर जी जात रंगा के नाव सबना लिखिया बुरी कलाम एह लेखा लिख जाने कोहे लेखा लिखिया केता होए केता तान सवालिया रूप केती दात जाने कौन कूत कीता पसाओ एको कवाओ तिसते होए लख दरियाओ कुदरत कवन कहा विचार वारिया न जावा एक बार जो तुद भावै साई पलीकार तू सदा सलामत निरंकार असंख जप असंख भाओ असंख पूजा असंख तप ताओ असंख ग्रंथ मुख वेद पाठ असंख जोग मन रहै उदास असंख भगत गुण ज्ञान विचार असंख सती असंख दातार असंख सूरमोह पगसार असंख मौन लेवलाय तार कुदरत कवन कहा विचार वारिया न जावा एक वार जो तुद भावै साई पलीकार तू सदा सलामत निरंकार असंख मूर्ख अंध घोर असंख चोर हराम खोर असंख अमर कर जाहे जोर असंख गल वढ हत्या कमाहे असंख पापी पाप कर जाहे असंख कूड़े आर कूड़े फिराहे असंख मलेच्छ मल पख खाहे असंख निंदक सिर करै भार नानक नीच कहे विचार वारिया न जावै एक बार जो तुद भावै साई पलेकार तू सदा सलामत निरंकार असंख नाव असंख थाव अगम अगम असंख लो असंख कह सिर भार होए अखरी नाम अखरी सालाह अखरी ज्ञान गीत गुण गाह अखरी लिखण बोलण बाण अखरा सिर संजोग बखाण जिन लिखे तिस सिर नाहे जे फरमाए तिव ते पाहे जे ता कीता ते ता नाओ विन नावै नाही को थाओ कुदरत कवण कहा विचार वारिया न जावा एक बार जो तुद भावै साई भली कार तू सदा सलाम निरंकार ਭਰੀਐ ਹੱਥ ਪੈਰ ਤਨ ਦੇਹ ਪਾਣੀ ਧੋਤੈ ਉਤਰੋ ਸੋਖੇ ਹੈ ਮੂਤ ਪਲੀਤੀ ਕੱਪੜ ਹੋਏ ਦੇ ਸਾਬੂਣ ਲਈਐ ਉਹ ਧੋਏ ਭਰੀਐ ਮਤ ਪਾਪਾਂ ਕਾ ਸੰਗ ਉਹ ਧੋਪੈ ਨਾਵੈ ਕਹਿ ਰੰਗ ਪੁੰਨੀ ਪਾਪੀ ਆਖਣ ਨਾਹੇ ਕਰ ਕਰ ਕਰਨਾ ਲਿਖ ਲੈ ਜਾਹੁ ਆਪੇ ਬੀਜ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਹੁ ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੀ ਆਵਹੁ ਜਾਹੁ ਤੀਰਥ ਤਪ ਦਇਆ ਦਤ ਦਾਨ ਜੇ ਕੋ ਪਾਵੈ ਤਿਲ ਕਾ ਮਾਨ ਸੁਣਿਆ ਮੰਨਿਆ ਮਨ ਕੀਤਾ ਪਾਓ ਅੰਤਰਗਤ ਤੀਰਥ ਮਲ ਨਹਾਓ ਸਭ ਗੁਣ ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਨਾਹੀ ਕੋਏ ਵਿਣ ਗੁਣ ਕੀਤੇ ਭਗਤ ਨਾ ਹੋਏ ਸਵਸਥ ਆਥ ਬਾਣੀ ਬਰਮਾਓ ਸਤ ਸੁਹਾਣ ਸਦਾ ਮਨ ਚਾਓ ਕਵਣ ਸੋ ਵੇਲਾ ਵਕਤ ਕਵਣ ਕਵਣ ਥਿਤ ਕਵਣ ਵਾਰੋ ਕਵਣ ਸੇ ਰੁੱਤੀ ਮਾਹੋ ਕਵਣ ਜਿਤ ਹੋਆ ਆਕਾਰੋ ਵੇਲ ਨਾ ਪਾਈਆ ਪੰਡਤੀ ਜੇ ਹੋਵੈ ਲੇਖ ਪੁਰਾਣ ਵਕਤ ਨਾ ਪਾਇਓ ਕਾਦੀਆਂ ਜੇ ਲਿਖਣ ਲੇਖ ਕੁਰਾਣ ਥਿਤ ਵਾਰ ਨਾ ਯੋਗੀ ਜਾਣੈ ਰੁਤਮਾ ਹੋ ਨਾ ਕੋਈ ਜਾ ਕਰਤਾ ਸੇਠੀ ਕਉ ਸਾਜੇ ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਸੋਈ ਕਿਵ ਕਰ ਆਖਾਂ ਕਿਵ ਸਾਲਾਹੀ ਕਿਉ ਵਰਨੀ ਕਿਵ ਜਾਣਾ ਨਾਨਕ ਆਖਣ ਸਭ ਕੋ ਆਖੈ ਇੱਕ ਦੂ ਇੱਕ ਸਿਆਣਾ ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਵੱਡੀ ਨਾਈ ਕੀਤਾ ਜਾ ਕਾ ਹੋਵੈ ਨਾਨਕ ਜੇ ਕੋ ਆਪਾ ਜਾਣੈ ਅੱਗਾ ਗਿਆ ਨਾ ਸੋਹੈ ਪਾਤਾਲਾਂ ਪਾਤਾਲ ਲੱਖ ਆਗਾਸ ਆਇਆ ਆਗਾਸ ਓੜ ਕੋੜ ਭਾਲ ਥੱਕੇ ਵੇਦ ਕਹਿਣ ਇੱਕ ਵਾਤ ਸਹਸ ਅਠਾਰਹ ਕਹਿਣ ਕਿਤੇਬਾ ਅਸਲੂ ਇੱਕ ਧਾਤ ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਵਿਨਾਸ ਨਾਨਕ ਵੱਡਾ ਆਖੀਐ ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪ ਸਾਲਾਹੀ ਸਾਲਾਹੇ ਏਤੀ ਸੁਰਤ ਨਾ ਪਾਈਆ ਨਦੀਆਂ ਤੈ ਵਾਹ ਪਵੈ ਸਮੁੰਦ ਨਾ ਜਾਣੀਆ ਹੈ ਸਮੁੰਦ ਸਾਹ ਸੁਲਤਾਨ ਗ੍ਰਹਿ ਸੇਤੀ ਮਾਲ ਧਨ ਕੀੜੀ ਤੁਲ ਨਾ ਹੋਵਨੀ ਜੇ ਤਿਸ ਮਨੋ ਨਾ ਵਿਸਰੈ ਅੰਤ ਨਾ ਸਿਫਤੀ ਕਹਿਣ ਨਾ ਅੰਤ ਅੰਤ ਨਾ ਕਰਨਾ ਦੇਣ ਨਾ ਅੰਤ ਨਾ ਵੇਖਣ ਸੁਣਨ ਨਾ ਅੰਤ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕਿਹਾ ਮਨ ਮੰਤ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕੀਤਾ ਆਕਾਰ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਪਾਰਾਵਾਰ ਅੰਤ ਕਾਰਨ ਕੇਤੇ ਬਿਲਲਾਹੇ ਤਾਂ ਕੇ ਅੰਤ ਨਾ ਪਾਏ ਜਾਹੇ ਇਹੋ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਣੈ ਕੋਏ ਬਹੁਤਾ ਕਹੀਐ ਬਹੁਤਾ ਹੋਏ ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਉੱਚਾ ਥਾਉ ਉੱਚੇ ਉੱਪਰ ਉੱਚਾ ਨਾਉ ਏਵਡ ਉੱਚਾ ਹੋਵੈ ਕੋਏ ਤਿਸ ਉੱਚੇ ਕਉ ਜਾਣੈ ਸੋਏ ਜੇਵੜ ਆਪ ਜਾਣੈ ਆਪੇ ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਕਰਮੀ ਦਾਤੇ ਬਹੁਤਾ ਕਰਮ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ ਵੱਡਾ ਦਾਤਾ ਤਿਲ ਨਾ ਤਮਾਏ ਕੇਤੇ ਮੰਗੈ ਜੋਧ ਅਪਾਰ ਕੇਤਿਆ ਗਣਤ ਨਹੀਂ ਵਿਚਾਰ ਕੇਤੇ ਖਪ ਟੁੱਟੈ ਬੇਕਾਰ ਕੇਤੇ ਲੈ ਲੈ ਮੁਕਰ ਪਾਹੇ ਕੇਤੇ ਮੂਰਖ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ
ਕੇਤਿਆ ਦੁਖ ਭੁਗ ਸਦਮਾਰ, ਇਹ ਪੇ ਦਾਤ ਤੇਰੀ ਦਾਤਾਰ। ਬੰਦ ਖਲਾਸੀ ਭਾਣੇ ਹੋਏ, ਹੋਰ ਆਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਖਾਏ ਕੋ ਆਖਣ ਪਾਏ, ਉਹ ਜਾਣੇ ਜੇਤੀਆਂ ਮੋਹੇ ਖਾਏ, ਆਪੇ ਜਾਣੇ ਆਪੇ ਦੇਹ, ਆਖੇ ਸੇ ਪੇ ਕੇ ਈ ਕੇ, ਜਿਸ ਨੋ ਬਖਸੇ ਸਿਫਤ ਸਾਲਾਹ, ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ। ਅਮੁੱਲ ਗੁਣ ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰੀਏ ਅਮੁੱਲ ਭੰਡਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਆਵਹਿ ਮੁੱਲ ਲੈ ਜਾਹ, ਅਮੁੱਲ ਪਾਏ ਮੁੱਲ ਅਸਮਾਹ, ਅਮੁੱਲ ਧਰਮ ਮੁੱਲ ਦੀਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਤੁਲ ਅਮੁੱਲ ਪ੍ਰਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਬਖਸ਼ੀਸ ਮੁੱਲ ਨੀਸਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਕਰਮ ਅਮੁੱਲ ਫੁਰਮਾਣ, ਅਮੁੱਲੋ ਅਮੁੱਲ ਆਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਆਖ ਆਖ ਰਹੇ ਲਿਵ ਲਾਏ, ਆਖੇ ਵੇਦ ਪਾਠ ਪੁਰਾਣ, ਆਖੇ ਪੜ੍ਹੇ ਕਰਹਿ ਵਖਿਆਣ, ਆਖੇ ਬਰਮੇ ਆਖੇ ਇੰਦ, ਆਖੇ ਗੋਪੀ ਤੈ ਗੋਬਿੰਦ, ਆਖੇ ਈਸ਼ਰ ਆਖੇ ਸਿੱਧ, ਆਖੇ ਕੇਤੇ ਕੀਤੇ ਬੁੱਧ, ਆਖੇ ਦਾਨਵ ਆਖੇ ਦੇਵ, ਆਖੇ ਸੁਰ ਨਰ ਮੁਨ ਜਨ ਸੇਵ, ਕੇਤੇ ਆਖੇ ਆਖਣ ਪਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਕਹਿ ਕਹਿ ਉਠ ਉਠ ਜਾਹ, ਏਤੇ ਕੀਤੇ ਹੋਰ ਕਰੇਹ, ਤਾਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੇਈ ਕੇਹੇ, ਜੇਵੜ ਪਾਵੈ ਤੇਵੜ ਹੋਏ, ਨਾਨਕ ਜਾਣੈ ਸੱਚਾ ਸੋਏ। ਜੇ ਕੋ ਆਖੇ ਬੋਲ ਵਿਗਾੜ, ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ ਸਿਰ ਗਾ ਵਾਰਾਂ ਗਾ ਵਾਰ, ਸੋ ਦਾਰੁ ਕਿਹਾ ਸੋ ਘਰੁ ਕਿਹਾ, ਜਿਤ ਬਹਿ ਸਰਬ ਸੰਭਾਲੇ, ਵਾਜੇ ਨਾਦਨ ਏਕ ਅਸੰਖਾ, ਕੇਤੇ ਬਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਕੇਤੇ ਰਾਗ ਭਰੀ ਸਿਉ ਕਈਨ, ਕੇਤੇ ਗਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਤੋਨੋ ਪੌਣ ਪਾਣੀ ਬੈ ਸੰਤਰ, ਗਾਵੈ ਰਾਜਾ ਧਰਮ ਦੁਆਰੇ, ਗਾਵੈ ਚਿੱਤ ਗੁਪਤ ਲਿਖ ਜਾਣ ਹੈ, ਲਿਖ ਲਿਖ ਧਰਮ ਵਿਚਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਈਸ਼ਰ ਬਰਮਾ ਦੇਵੀ ਸੋਨ ਸਦਾ ਸਵਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਇੰਦੇ ਦਾਸਨ ਬੈਠੇ ਦੇਵਤਿਆਂ ਦਰ ਨਾਲੇ, ਗਾਵੈ ਸਿੱਧ ਸਮਾਧੀ ਅੰਦਰ, ਗਾਵਨ ਸਾਧ ਵਿਚਾਰੇ, ਗਾਵਨ ਜਤੀ ਸਤੀ ਸੰਤੋਖੀ, ਗਾਵੈ ਵੀਰ ਕਰਾਰੇ, ਗਾਵਨ ਪੰਡਿਤ ਪੜ੍ਹਨ ਰਖੀਸਰ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਵੇਦਾਂ ਨਾਲੇ, ਗਾਵੈ ਮੋਹਣੀਆਂ ਮਨ ਮੋਹਨੇ ਸੁਰਗਾ ਮਚ ਪਿਆਲੇ, ਗਾਵਨ ਰਤਨੋ ਪਾਏ ਤੇਰੇ ਅੜਸੜ ਤੀਰਥ ਨਾਲੇ, ਗਾਵੈ ਜੋਧ ਮਹਾਂ ਬਲਸੂਰਾ, ਗਾਵੈ ਖਾਣੀ ਚਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡਾ, ਕਰ ਕਰ ਰੱਖੇ ਧਾਰੇ, ਸੇਈ ਤੁਦਨੋ ਗਾਵੈ ਜੋਤ ਪਾਵਨ, ਰਤੇ ਤੇਰੇ ਭਗਤ ਰਸਾਲੇ, ਹੋਰ ਕੇਤੇ ਗਾਵਨ ਸੇ ਮੈਂ ਚਿੱਤ ਨ ਆਵਨ, ਨਾਨਕ ਕਿਆ ਵਿਚਾਰੇ, ਸੋਈ ਸੋਈ ਸਦਾ ਸਚ ਸਾਹਿਬ, ਸਾਚਾ ਸਾਚੀ ਨਾਈ ਹੈ, ਪੀ ਹੋਸੀ ਜਾਇ ਨਾ ਜਾਸੀ, ਰਚਨਾ ਜਿਨ ਰਚਾਈ, ਰੰਗੀ ਰੰਗੀ ਭਾਤੀ ਕਰ ਕਰ ਜਿਨਸੀ, ਮਾਇਆ ਜਿਨੋ ਪਾਈ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਖਾ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ, ਜਿਵ ਤਿਸ ਦੀ ਵਡਿਆਈ, ਜੋ ਤਿਸ ਪਾਵੈ ਸੋਈ ਕਰਸੀ, ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਰਨਾ ਜਾਈ, ਸੋ ਪਾਤਸ਼ਾਹੋ ਸਾਹਾਂ ਪਾਤ ਸਾਹਿਬ, ਨਾਨਕ ਰਹਿਣ ਰੁਜਾਈ, ਮੁੰਦਾ ਸੰਤੋਖ ਸਰਮਪਤ ਝੋਲੀ, ਧਿਆਨ ਕੀ ਕਰੈ ਵਿਭੂਤ, ਚਿੰਤਾ ਕਾਲ ਕੁਆਰੀ ਕਾਇਆ, ਜੁਗਤ ਡੰਡਾ ਪ੍ਰਤੀਤ, ਆਈ ਪੰਥੀ ਸਗਲ ਜਮਾਤੀ, ਮਨ ਜੀਤੈ ਜਗ ਜੀਤ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ, ਭੁਗਤ ਗਿਆਨ ਦਇਆ ਭੰਡਾਰਨ, ਘਟ ਘਟ ਵਾਜੈ ਨਾਦ, ਆਪ ਨਾਥ ਨਾਥੀ ਸਭ ਜਾਕੀ, ਰਿੱਧ ਸਿੱਧ ਅਵਰਾ ਸਾਧ, ਸੰਜੋਗ ਵਿਜੋਗ ਦੋਏ ਕਾਰ ਚਲਾਵ ਹੈ, ਲੇਖੇ ਆਵੈ ਭਾਗ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ, ਏਕਾ ਮਾਈ ਜੁਗਤ ਵਿਆਈ, ਤਿੰਨ ਚੇਲੇ ਪ੍ਰਵਾਣ, ਇੱਕ ਸੰਸਾਰੀ ਇੱਕ ਭੰਡਾਰੀ, ਇੱਕ ਲਾਏ ਦੀ ਬਾਣ, ਜਿਵਤ ਸੁਭਾਵੈ ਤਿਵੈ ਚਲਾਵੈ, ਜਿਵ ਹੋਵੈ ਫੁਰਮਾਣ, ਉਹ ਵੇਖੈ ਉਹਨਾਂ ਨਦਰ ਨ ਆਵੈ, ਬਹੁਤਾ ਇਹੋ ਵਿਡਾਣ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ, ਆਸਣ ਲੋਏ ਲੋਏ ਭੰਡਾਰ, ਜੋ ਕਿਛ ਪਾਇਆ ਸੋ ਏਕਾ ਵਾਰ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸਿਰਜਣਹਾਰ, ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਕੀ ਸਾਚੀ ਕਾਰ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ, ਇੱਕ ਦੂਜੀ ਭਾਉ ਲੱਖ ਹੋਹ, ਲੱਖ ਹੋਵੈ ਲੱਖ ਵੀਸ, ਲੱਖ ਲੱਖ ਗੇੜਾ ਆਖੀਐ, ਏਕ ਨਾਮ ਜਗਦੀਸ਼, ਇਹ ਤੁਰਾ ਹੈ ਪਤ ਪਵੜੀਆ, ਚੜੀਆ ਹੋਏ ਕੀਸ, ਸੁਣ ਗੱਲਾ ਆਕਾਸ਼ ਕੀ, ਕੀਟਾ ਆ ਈਰੀਸ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਪਾਈਐ ਕੂੜੀ ਕੂੜੈ ਠੀਸ, ਆਖਣ ਜੋਰ ਚੁੱਪੈ ਨਹਿ ਜੋਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਮੰਗਣ ਦੇਣ ਨਾ ਜੋਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਜੀਵਨ ਮਰਨ ਨਹਿ ਜੋਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਰਾਜ ਮਾਲ ਮਨ ਸੋਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਸੁਰਤੀ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਜੁਗਤੀ ਛੁਟੈ ਸੰਸਾਰ, ਜਿਸ ਹੱਥ ਜੋਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸੋਏ, ਨਾਨਕ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਨਾ ਕੋਏ, ਰਾਤੀ ਰੁੱਤੀ ਥਿੱਤੀ ਵਾਰ, ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਅਗਨੀ ਪਾਤਾਲ, ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਧਰਤੀ ਥਾਪ ਰੱਖੀ ਧਰਮਸਾਲ, ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਜੀਏ ਜੁਗਤ ਕੇ ਰੰਗ, ਤਿਨਕੇ ਨਾਮ ਅਨੇਕ ਅਨੰਤ, ਕਰਮੀ ਕਰਮੀ ਹੋਏ ਵਿਚਾਰ, ਸੱਚਾ ਆਪ ਸੱਚਾ ਦਰਬਾਰ, ਤਿੱਥੈ ਸੋਹਣ ਪੰਚ ਪਰਵਾਣ, ਨਦਰੀ ਕਰਮ ਪਵੈ ਨੀਸਾਣ, ਕੱਚ ਪਕਾਈ ਉਥੈ ਪਾਏ, ਨਾਨਕ ਗਇਆ ਜਾ ਪੈ ਜਾਏ, ਧਰਮ ਖੰਡ ਕਾ ਇਹੋ ਧਰਮ, ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਕਾ ਆਖੋ ਕਰਮ, ਕੇਤੇ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਵੈ ਸੰਤਰ, ਕੇਤੇ ਕਾਨ ਮਹੇਸ਼, ਕੇਤੇ ਬਰਮੇ ਕਾੜਤ ਕੜੀਐ ਰੂਪ ਰੰਗ ਕੇ ਵੇਸ, ਕੇਤੀਆ ਕਰਮ ਭੂਮੀ ਮੇਰ ਕੇਤੇ, ਕੇਤੇ ਧੂਪ ਦੇਸ਼, ਕੇਤੇ ਇੰਦ ਚੰਦ ਸੂਰ ਕੇਤੇ, ਕੇਤੇ ਮੰਡਲ ਦੇਸ, ਕੇਤੇ ਸਿੱਧ ਬੁੱਧ ਨਾਥ ਕੇਤੇ, ਕੇਤੇ ਦੇਵੀ ਵੇਸ,
ਕੇਤੇ ਦੇਵ ਦਾਨਵ ਮੁਨ ਕੇਤੇ, ਕੇਤੇ ਰਤਨ ਸਮੁੰਦ, ਕੇਤੀਆ ਖਾਣੀ ਕੇਤੀਆ ਬਾਣੀ, ਕੇਤੇ ਪਾਤ ਨਰਿੰਦ, ਕੇਤੀਆ ਸੁਰਤੀ ਸੇਵਕ ਕੇਤੇ, ਨਾਨਕ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ, ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਮੈਂ ਗਿਆਨ ਪ੍ਰਚੰਡ, ਤਿੱਥੈ ਨਾਦ ਵਿਨੋਦ ਕੋੜ ਆਨੰਦ, ਸਰਮ ਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਰੂਪ, ਤਿੱਥੈ ਘਾੜਤ ਘੜੀਐ ਬਹੁਤ ਅਨੂਪ, ਤਾਕੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਥੀਆਂ ਨਾ ਜਾਹੇ, ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਪਿੱਛੈ ਪਛਤਾਏ, ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਤ ਮਤ ਮਨ ਬੁੱਧ, ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਾਂ ਸਦਾ ਕੀ ਸੁਧ, ਕਰਮ ਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਜੋਰ, ਤਿੱਥੈ ਹੋਰ ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਰ, ਤਿੱਥੈ ਜੋਧ ਮਹਾਂਬਲ ਸੂਰ, ਤਿਨ ਮੈਂ ਰਾਮ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰ, ਤਿੱਥੈ ਸੀਤੋ ਸੀਤਾ ਮੈਂ ਮਮਾਹੇ, ਤਾਕੇ ਰੂਪ ਨਾ ਕਥਨੇ ਜਾਹੇ, ਨਾ ਓਹੇ ਮਰਹਿ ਨਾ ਠਾਗੇ ਜਾਹੇ, ਜਿਨ ਕੈ ਰਾਮ ਵਸੈ ਮਨ ਮਾਹੇ, ਤਿੱਥੈ ਭਗਤ ਵਸੈ ਕੇ ਲੋ, ਕਰੈ ਆਨੰਦ ਸੱਚਾ ਮਨ ਸੋਏ, ਸੱਚ ਖੰਡ ਵਸੈ ਨਿਰੰਕਾਰ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ, ਤਿੱਥੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡ, ਜੇ ਕੋ ਕਥੈ ਤਾਂ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ, ਤਿੱਥੈ ਲੋ ਅਲੋ ਆਕਾਰ, ਜਿਵ ਜਿਵ ਹੁਕਮ ਤਿਵੈ ਤਿਵਕਾਰ, ਵੇਖੈ ਵਿਗਸੈ ਕਰ ਵਿਚਾਰ, ਨਾਨਕ ਕਥਨਾ ਕਰੜਾ ਸਾਰ, ਜਤ ਪਹਾਰਾ ਧੀਰਜ ਸੁਨਿਆਰ, ਅਹਰਣ ਮਤ ਵੇਦ ਹਥਿਆਰ, ਪਾਓ ਖੱਲਾ ਅਗਨ ਤਪਤਾਓ, ਭਾਂਡਾ ਪਾਓ ਅੰਮ੍ਰਿਤੋ ਤਿਤਾਲ, ਘੜੀਆ ਸ਼ਬਦ ਸੱਚੀ ਟਕਸਾਲ, ਜਿਨ ਕਉ ਨਦਰ ਕਰਮ ਤਿਨਕਾਰ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ, ਸਲੋਕ ਪਵਨ ਗੁਰੂ ਪਾਣੀ ਪਿਤਾ, ਮਾਤਾ ਧਰਤ ਮਹਤ, ਦਿਵਸ ਰਾਤ ਦੋਏ ਦਾਈ ਦਾਇਆ, ਖੇਲੈ ਸਕਲ ਜਗਤ, ਚੰਗੇ ਆਈਆ ਬੁਰੇ ਆਈਆ, ਵਾਚੈ ਧਰਮ ਹਦੂਰ, ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੀ, ਕੇ ਨੇੜੈ ਕੇ ਦੂਰ, ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ, ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ, ਕੇਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ, ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ, ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ, ਕੇਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ ਪੂਤਾ, ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ, ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ ਪੂਤਾ, ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ, ਨਿਮਖ ਨਾ ਬਿਸਰੋ ਤੁਮਕੋ ਹਰ ਹਰ, ਨਿਮਖ ਨਾ ਬਿਸਰੋ ਤੁਮਕੋ ਹਰ ਹਰ, ਸਦਾ ਪਜੋ ਜਗਦੀਸ਼ ਪੂਤਾ, ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ, ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ ਪੂਤਾ, ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ, ਸਿਮਰਤ ਸਭ ਕਿਲ ਵਿਖ ਨਾਸੇ, ਕਿਤਰੀ ਹੋਏ ਉਦਾਰੋ, ਜੇ ਸਿਮਰਤ ਸਭ ਕਿਲ ਵਿਖ ਨਾਸੇ, ਕਿਤਰੀ ਹੋਏ ਉਦਾਰੋ, ਸੋਹਾਰ ਹਾਰ ਤੁਮ ਸਦ ਹੀ ਜਾਪੋ, ਜਾ ਕਾ ਅੰਤ ਨਾ ਪਾਰੋ, ਸੋਹਾਰ ਹਾਰ ਤੁਮ ਸਦ ਹੀ ਜਾਪੋ, ਜਾ ਕਾ ਅੰਤ ਨਾ ਪਾਰੋ, ਜਾ ਕਾ ਅੰਤ ਨਾ ਪਾਰੋ, ਪੂਤਾ ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ, ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ ਪੂਤਾ, ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ, ਨਿਮਖ ਨਾ ਬਿਸਰੋ ਤੁਮਕੋ ਹਰ ਹਰ, ਨਿਮਖ ਨਾ ਬਿਸਰੋ ਤੁਮਕੋ ਹਰ ਹਰ, ਸਦਾ ਪਜੋ ਜਗਦੀਸ਼ ਪੂਤਾ, ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ, ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ ਪੂਤਾ, ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ।
ਸਤਿਗੁਰ ਤੁਮ ਕੋ ਹੋਏ ਦਿਆਲਾ ਸੰਤ ਸੰਗ ਤੇਰੀ ਪ੍ਰੀਤ ਸਤਿਗੁਰ ਤੁਮ ਕੋ ਹੋਏ ਦਿਆਲਾ ਸੰਤ ਸੰਗ ਤੇਰੀ ਪ੍ਰੀਤ ਕਾਪੜ ਪੱਤ ਆਸੀਸ ਨਿਮਖ ਨਾ ਬਿਸਰੋ ਤੁਮ ਕੋ ਹਰ ਹਰ ਨਿਮਖ ਨਾ ਬਿਸਰੋ ਤੁਮ ਕੋ ਹਰ ਹਰ ਸਦਾ ਭਜੋ ਜਗਦੀਸ਼ ਪੂਤਾ ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਵੋ ਸਦਾ ਚਿਰ ਜੀਵੋ ਅਸਿਮ੍ਰਿਤ ਅਨੰਦ ਅਨੰਤਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਵੋ ਸਦਾ ਚਿਰ ਜੀਵੋ ਅਸਿਮ੍ਰਿਤ ਅਨੰਦ ਅਨੰਤਾ ਰੰਗ ਤਮਾਸਾ ਪੂਰਨ ਆਸਾ ਕਬਹਿ ਨਾ ਵਿਆਪੈ ਚਿੰਤਾ ਰੰਗ ਤਮਾਸਾ ਪੂਰਨ ਆਸਾ ਕਬਹਿ ਨਾ ਵਿਆਪੈ ਚਿੰਤਾ ਕਬਹਿ ਨਾ ਵਿਆਪੈ ਚਿੰਤਾ ਪੂਤਾ ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ ਪੂਤਾ ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ ਨਿਮਖ ਨਾ ਬਿਸਰੋ ਤੁਮ ਕੋ ਹਰ ਹਰ ਨਿਮਖ ਨਾ ਬਿਸਰੋ ਤੁਮ ਕੋ ਹਰ ਹਰ ਸਦਾ ਭਜੋ ਜਗਦੀਸ਼ ਪੂਤਾ ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀ ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ ਪੂਤਾ ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ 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 ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਪਿਤਾ ਤੂੰ ਹੈ ਮੇਰਾ ਮਾਤਾ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਬੰਦਪ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਪ੍ਰਾਤਾ ਹਾਂ
तू मेरा पिता, तू है मेरा।
तू मेरा पिता, तू है मेरा माता, तू मेरा बंधक, तू मेरा प्राता, तू मेरा पिता, तू है मेरा माता। हर जी माता, हर जी पिता, हर जी प्रतपालक, हर जी मेरी सार करे, हम हर के बालक। तू मेरा पिता, तू है मेरा माता, तू मेरा बंधक, तू मेरा प्राता। तू मेरा पिता, तू है मेरा माता, एक आदमी, एक आदमी वृद्ध आश्रम में पहुंचा। वृद्ध आश्रम में वहां के मैनेजर जो को जाकर कहता है कि ये औरत मुझे रास्ते में मिल गई थी, कहीं भटकती हुई, लगता है इसके बच्चों ने इसे घर से निकाल दिया, इसलिए मैं इसे यहां पर वृद्ध आश्रम में ले आया। ध्यान देना, एक आदमी वृद्ध आश्रम के मैनेजर से कहता है कि मुझे एक औरत मिली है रास्ते में भटकती हुई, बुजुर्ग औरत, वृद्ध है, शरीर में ताकत नहीं, भूखी थी, तो मैं यहां पर ले आया कि इसे वृद्ध आश्रम छोड़ जाऊं। वो मैनेजर कहता है, आप जैसे भले इंसान आजकल कहां मिलते हैं, आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने इस वृद्ध की इतना विचार किया। वो आदमी उस वृद्ध औरत को छोड़कर चला गया। मैनेजर पूछता है उस वृद्ध औरत को कि अपने बच्चों का नाम और घर का एड्रेस लिखाओ, प्यार से बोले धन गुरनाम, धन गुरनाम। वो वृद्ध औरत रो पड़ती है, कहने लगे नहीं, मैं अपने बच्चों का नाम नहीं बताऊंगी, क्योंकि अगर मैंने उसका नाम बताया तो उसका नाम खराब हो जाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरनाम, धन गुरनाम, कि लोग क्या कहेंगे मेरे बेटे के बारे में, बुरा भला कहेंगे कि अपनी माँ को रास्ते पे छोड़ दिया, मैं नहीं बताऊंगी। बच्चे ने घर से निकाल दिया, एक आदमी उसे वृद्ध आश्रम छोड़कर आ रहा है, पर वो कह क्या रही है कि मैं अपने बेटे का नाम नहीं बताऊंगी क्योंकि उसका नाम खराब ना हो जाए। घर से बोलिए धन गुरनाम, धन गुरनाम। ये मैनेजर ने किताब लिखी है माँ, उस किताब में वो लिखता है कि हैरानी की हद तो मेरी तब न रही जब कई सालों बाद मुझे ये पता चला कि जो आदमी छोड़कर गया था वही उसका बेटा था। प्यार से बोलिए धन गुरनाम, धन गुरनाम। जिसे मैं भला इंसान समझ रहा था, जो कहता है कि रास्ते में भटकती हुई मिल गई थी, उसी का बेटा था, उसे वृद्धाश्रम में छोड़ के गया था। बाहर के देशों की तो मैं बात ही नहीं करता, वहां पर माता के मंदिर नहीं होते। प्यार से बोले धन गुरुनानक, धन गुरुनानक। यहां पर हर कोई माता की यात्रा पर जाता है, मंदिर पे लाखों रुपए खर्च करते हैं, कई दिन लगाते हैं, माता का जयकारा करते हुए जाते हैं, पर घर में माँ भूखी बैठी होती है। प्यार से बोले धन गुरुनानक, धन गुरुनानक। और मनाते हैं मदर्स डे, प्यार से बोले धन गुरुनानक, धन गुरुनानक। मदर्स डे अच्छी बात है, मनाओ, पर
गुरु साहब जी हमें क्या शिक्षा देते हैं? ये साल में एक दिन नहीं है मनाने के लिए मदर्स डे, हर दिन मदर्स डे है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। एक दिन नहीं मनाओ इसे, ये एक दिन मनाने वाली चीज ही नहीं। माँ होती क्या है? बच्चे घर से निकाल रहे हैं तो भी कहती है कि मेरे बेटे का नाम खराब ना हो जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। दो ऐसी शख्सियतें हैं इस संसार में, दो शख्सियतें जो इंसान, जो बच्चा कितनी भी बड़ी से बड़ी भूल कर ले माफ कर देती है, वो दो शख्सियतें हैं। एक है परमेश्वर गुरु नानक और दूसरी है माँ। प्यार से बोले धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। एक दिन कार्ड पे लिख के दे दिया आई लव यू मॉम, कह दिया ये नहीं होगा, ये नहीं है मदर्स डे। बाबा नंद सिंह जी महाराज के वचन ध्यान देना साथ साथ जी, बाबा नंद सिंह जी महाराज के वचन कि माँ घर में है, माँ घर में है, उसको छोड़कर अगर तू सेवा सिमरन करता है, उसकी सेवा छोड़कर, उसकी प्रसन्नता छोड़कर लोगों की प्रसन्नता लेता है, कोई भी लाभ नहीं। हर से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। मैं यहां तक कह देता हूं, यहां तक कि कोई चाहे अमृत वेला क्यों ना संभालता हो और माता पिता के आगे बोलता है, बेहद भी करता है, कोई फायदा नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। कोई फायदा नहीं, ये वाणी कहती है और महापुरुषों के वचन है जो इसे प्रमाणित करते हैं। आओ दो पंक्तियां पढ़ फिर विचार आगे बढ़ाते हैं। तू मेरा पिता तू है मेरा माँ, जो मिसालें दी गई हैं बार बार, माता पिता की तुलना अगर किसी से की गई है तो केवल और केवल भगवान से। प्यार से बोले धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। जहां जहां भी गुरबाणी में यह समझाने की कोशिश की है कि निरंकार का परमेश्वर का स्वभाव कैसा है, तो मिसाल दी है जैसे माता पिता होते हैं। प्यार से बोले धन गुरु नानक। इसीलिए तो कहते हैं ना
कि भगवान ना दिखाई देने वाले माता पिता होते हैं और माता पिता दिखाई देने वाले भगवान होते हैं। घर से बोले धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। महापुरुषों के वचन है। कोई रोज सुबह उठकर अपने माता पिता के चरणों में को हाथ लगाकर माथा टेकता हो, कोई सुबह उठकर माता पिता को सत्कार से हाथ लगाकर चरणों को माथा टेकता हो और फिर पूरा दिन उनका कहना मानता हो, उनके हृदय से आशीष लेता हो, हर रोज 68 तीर्थों के स्नान का फल उसकी झोली में पड़ता है। घर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। एक तीर्थ में जाना हो कितना खर्चा और कितना समय जाता है, फिर भी फल हाथ में आएगा कि नहीं पता नहीं। माता पिता के चरणों को माथा टेकने का और उनकी बात मानने का इतना फल कि 68 तीर्थ जितने भी दुनिया में हैं सबके स्नान का फल हर रोज उस इंसान की झोली में पड़ता है। घर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। हजरत मोहम्मद साहब से उनके दोनों बच्चों ने पूछा, हजरत मोहम्मद साहब के दो बच्चे थे हसन और हुसैन, दोनों ने एक सवाल किया कि आप हमेशा कहते हो कि जन्नत में ऐसे है, जन्नत में वैसे है, जन्नत ऐसी होती है, जन्नत ऐसी होती है, क्या मरने के बाद ही जन्नत नसीब होगी, जीते जी नहीं हो सकते हैं? घर से बोले धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। हजरत मोहम्मद साहब कहने लगे क्यों नहीं हो सकती, जाओ अपने माँ के चरणों में, उसकी सेवा करके उसकी प्रसन्नता हासिल करो, उसके चरणों में तुम्हें जन्नत का सुख हासिल होगा। घर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। और ये सच है, सच है, तीन काल सच है। माँ के जैसा कोई भी नहीं, कोई भी नहीं। जितने भी बड़े बड़े महापुरुष हुए हैं, जितने भी, सब ने एक बात कही है कि आज हम जो भी हैं अपनी माता की वजह से। घर से बोलिए धन गुरु नानक, कि हमारी माँ ने हमें इस तरफ जोड़ा तो हम आज संत हैं, महापुरुष हैं, दुनिया हमें मानती है, तब जाके हमें प्राप्ति हुई है। फरीद को फरीद बनाने वाली उसकी माँ थी। घर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। कोई कहता है फरीद गुड़ की वजह से जुड़ा, नहीं, फरीद जुड़ा मां की वजह से। बाबा नंद सिंह जी महाराज ने तो हद ही कर दी, हद हद कर दी। विचार करो साथ संगत जी, 84 लाख जोनिया भुगत के ये शरीर मिला है, ये शरीर, फिर इस शरीर में इतने दुख देखने पड़ते हैं, जीवन भर दुख सह सह के फिर एक सोझी आती है, ज्ञान मिलता है, उस ज्ञान के बाद समय कितना बचता है, उसमें दिन रात एक करके सिमरन करके सही रास्ते पे चलकर कोई विरला गुरु नानक को पा सकता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। और बाबा नंद सिंह जी महाराज के वचन कहते हैं, अपने माता पिता के आगे तीन भ पढ़ लो, तीन भ, बाबा भूली जी, बाबा भला जी, बाबा भाना जी। कहने का बच्चा मतलब, कहने का भाव कि अपने माता पिता के आगे सत वचन कर दो, ठीक है जी आप जो कहो वो ठीक है। कहते थे उस बच्चे को जो कभी अपने माता पिता के आगे बोलता नहीं, जवाब नहीं देता, चुप कर जाता है, सेवा करता है, उनके हृदय की आशीष लेता है, ना उसे कोई अमृत वेले उठने की जरूरत, ना उसे कोई जप तप करने की जरूरत, ना उसे कोई सिमरन करने की जरूरत, ना सेवा करने की जरूरत, दुनिया के जितने अच्छे काम है कोई भी ना करे, केवल माता पिता की प्रसन्नता ले ले, वो क्या गुरु नानक के दर्शन करेगा? गुरु नानक ऐसे सिख के दर्शन करने आता है, भगवान ऐसे इंसान के दर्शन करने आता है जो अपने माता पिता के बात मानता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। मदर्स डे एक दिन का नहीं है, इसे हर रोज का बनाओ। माता पिता जिन्होंने हमें जन्म दिया, संत अतर सिंह जी मस्तुआने वाले, इतनी कमाई वाले महापुरुष,
अपने माता के चरण पकड़कर रो पड़े कि माता तेरी वजह से मुझे निरंकार की प्राप्ति हुई, अगर तू नाम ना जपती तो तेरी कोख में मैं प्रवेश ना करता और मुझे इस दुनिया में आने का सौभाग्य प्राप्त ना होता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, क्योंकि धन है वो माए जो नाम जपती है, जो अमृत वेला संभालती है, क्योंकि भगत केवल उनकी कोख से ही प्रकट हो सकते हैं, किसी फिल्में देखने वाली माता के गर्भ से नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। तू मेरा पिता, तू है मेरा मां, तू मेरा बंधक, तू मेरा प्राता, तू मेरा पिता, तू है मेरा मां, तू मेरा के वचन किताब में लिखे हुए हैं कमाल के। कहते हैं अगर एक मां नाम जपने वाली है जो अमृत वेला संभालती है, अगर उसका बेटा उसकी सेवा करके उसे प्रसन्न कर लेता, हृदय से आशीष ले लेता, हृदय से कई लोग ना आकर कहते हैं आशीष दो, आशीष दो, सर पे हाथ रखो, आशीष ऐसे नहीं मिलती, मांगने से नहीं मिलती आशीष। एक बात हमेशा याद रखो, बात मानने से मिलती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। जब आप किसी माँ पुरुष की बात मान लेते हो, एक माँ की बात मान लेते हो, किसी भी इंसान की बात मान लेते हो, तो उसके हृदय से अपने आप एक आशीष निकलती है, वो काया पलट के रख देती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। और बाबा नंद सिंह जी महाराज के वचन, माँ के हृदय की आशीष, एक माँ हो नाम जपने वाली, अमृत वेला संभालने वाली, उसके हृदय की आशीष उसके बच्चे के सितारे बदल कर रख देती है, बदल कर। अगर उसके बच्चे की किस्मत में एक्सीडेंट लिखा है, टल जाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अगर उसके बच्चे के किस्मत में गरीबी लिखी है, राजा बन जाएगा, अगर माँ के हृदय से आशीष ले लेगा। अगर वो चाहे माँ हृदय से आशीष दे दे, बाबा नंद सिंह जी महाराज के वचन, उस बच्चे को प्रत्यक्ष गुरु नानक के दर्शन हो जाएंगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। माँ के आगे कभी मत बोलना, कभी मत। मैं ऐसे कुछ लोगों को जानता हूँ पर्सनली, पर्सनली, जो अपने माँ पर हाथ तक उठाते हैं, गुरुदरबार में आते हैं, सेवा करते हैं, यहाँ तक कहते हैं कि हमारे कमरे में क्यों आते हो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। जिस माँ ने 9 महीने कोख में रखा, उसे कहती है हमारे कमरे में क्यों आती है और हाथ उठाते हैं। गुरु साहब जी की हजूरी में दास कहता है, ऐसा ऐसा बच्चा चाहे पूरा दिन गुरुद्वारे में सेवा करे, चाहे पूरा दिन जखमरे यहाँ पर आकर, चाहे कितना भी पाठ करे, कोई फल प्राप्त नहीं होगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। कोई फल प्राप्त नहीं होगा, चाहे कितने भी अच्छे काम कर ले, दुनिया के सारे अच्छे, अगर माता पिता के आगे बोलता है, उनकी बेअदबी करता है, उन पर हाथ उठाता है, उनके हृदय से अगर आशीष निकले, सितारे बदल सकती है, तो बशीष भी तो निकल सकती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये माँ का हृदय बशीष दे ही नहीं सकता, दे ही नहीं सकता, पर निरंकार तो देख रहा है। धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। तुम मेरी कृपा दे तू मेरी ओट, तू है मेरा मारा।
तब तेरा खेल पता ही होगा कि मुसलमान धर्म में जो सबसे अहम चीज है वो है नमाज, और उन्हें यह सिखाया जाता है कि नमाज पढ़ते वक्त आपको कोई कत्ल भी कर दे, नमाज नहीं छोड़नी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। नमाज अदा कर रहे हो, कोई आके चाकू भी मार दे, तो नमाज छोड़ के उससे लड़ना नहीं है, नमाज अदा करनी है। इतनी सख्ताई है नमाज की कि मन जोड़कर नमाज अदा करो। हजरत मोहम्मद साहब जो सारा जीवन नमाज के लिए लोगों को प्रेरणा देते रहे, एक बात कह के समझाने के लिए कि माँ क्या होती है, एक बात कह के कहने लगे कि अगर मेरी माँ होती, मस्जिद के सामने मेरा घर होता, मैं मस्जिद में जाता, मस्जिद में नमाज अदा करने, मैं नमाज अदा करनी शुरू कर देता, मेरी माँ दरवाजा खोलकर घर का आवाज देती मोहम्मद, तो मैं नमाज छोड़कर माँ के पास चला जाता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जो कहते हैं कि नमाज अदा करते वक्त कत्ल भी हो जाओ तो उठना नहीं है, अगर माँ आवाज दे देती तो नमाज बीच में छोड़कर मैं चला जाता, कहने का भाव जब खुदा ने ही बुला लिया तो नमाज किसे सुनानी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। कभी भी अपने माता पिता की निरादरी नहीं करनी, कभी भी नहीं। जो संगत अमृत वेले से जुड़ी हुई है, जब कुछ माताएं आकर मुझे कहती है ना कि हमारे बच्चे ऐसे, हमारे बच्चे ऐसे, तो मन रो पड़ता है। ये वृद्ध आश्रम तो होने ही नहीं चाहिए थे, ये कलंक है। जिस देश में सबसे ज्यादा माता के मंदिर हो, उस देश में माओं को वृद्ध आश्रम में जाकर रहना पड़े, तो ये मंदिर में जाकर हम पूजा कर रहे हैं कि दिखावा कर रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। एक कलंक है हमारे समाज पर। आज मदर्स डे है, सारी दुनिया कैसे भी मनाए, आप भी मनाओ, मैं किसी चीज में कट्टर नहीं हूं कि ये नहीं करना है, जो करना है करो, पर एक काम हो सके तो जरूर करना आज के दिन। एक तो अपने माता पिता के चरण छूकर आशीर्वाद लेना, पुरानी गलतियों की माफी मांग लेना, वो माफ कर देती है, वो माँ है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो ऐसा हो ही नहीं सकता कि वो माफ ना करे, और मन ही मन आगे से प्रण करना कि आगे से कभी भी जो गलतियां हो गई सो हो गई, आगे से अपने माता पिता का सत्कार करेंगे, कभी भी उनकी बात काटेंगे नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। उनके हृदय की आशीष लेंगे, एक काम ये, और दूसरा यहाँ पर वृद्ध आश्रम होंगे आज, उन माताओं को अपने बच्चे याद आ रहे होंगे, हो सके तो समय निकाल कर थोड़ी देर वृद्ध आश्रम में जरूर हो आना, केवल आज के दिन नहीं, हमेशा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। क्योंकि गुरु नानक पातशाह ने हमें जो रास्ता दिखाया है वो अपने दुखों के लिए नहीं दिखाया, दूसरों के दुखों में शामिल होना सिखाया है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक।
तू मेरा पिता तू है मेरा माता तू मेरा बंदा तू मेरा तू मेरा पिता तू है मेरा माता तू मेरा बंदा बाबा नंद सिंह जी महाराज के पास एक आदमी आया रोने लगा कि मैं जिस चीज में भी हाथ डालता हूं जिस जो भी काम करता हूं सोना भी मिट्टी हो जाता है। बड़ी मुश्किल से पैसे जोड़कर घर में गाय लेकर आया था जो दूध देती थी। देख कर ली थी गाय पर जैसे ही घर में आई दूध ही नहीं दे रहे। प्यार से बोले धन गुरु नानक धन गुरु नानक। ये किसान लोग उनके अपनी प्रॉब्लम्स होती है हमारे लिए कुछ भी नहीं है उनके लिए सब कुछ है। गाय खेती बाड़ी करने वाला एक इंसान बाबा रन सिंह जी के पास आके कहता है कि जो गाय ली है बड़ी मजबूरी में बड़ी मुश्किल से वो दूध नहीं देती कृपा करो। बाबा नंद सिंह जी ने यहां पर उससे तीन सवाल किए थे था सिंह जी। सबसे पहले ये तीन सवाल हमारी जिंदगी से जुड़े हुए हैं। जब भी घर में दुख आए तो ये खुद अपने आप से पूछ लिया करो तीन सवाल। बाबा नंद सिंह जी ने जो उससे पूछे क्या नित्यनेम करते हो प्यार से बोले धन गुरु नानक धन गुरु नानक। कहने लगा पाछा आपकी संगत है आपकी सोची है हम अमृत ले उठ के सारा परिवार नित्यनेम करता है प्यार से बोले धन गुरु नानक। बाबा नंद सिंह जी ने दूसरा सवाल किया क्या गुरु का दसवंध निकालते हो गुरु घर के लिए। तो कहने लगा पाछा हाँ आपने समझाया हुआ है कि बुरे वक्त में भी दसवंध निकालना नहीं छोड़ना। बाबा नंद सिंह जी के वचन है कई बार हमको तकलीफ आ जाती है तो हम दसवंध नहीं निकालते गुरु का। बाबा जी के वचन है तकलीफ में तो जरूर निकाला करो ताकि तकलीफ जल्दी दूर हो जाए प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक। जब ये दो वचन किए बाबा नंद सिंह जी ने आंखें बंद कर ली आंखें खोल कर कहने लगे घर में माता पिता हैं प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक। कहने लगा माँ है पिता तो गुजर गए हैं माँ है। बाबा नंद सिंह जी कहने लगे उसकी सेवा करते हो। कहने लगा बुजुर्ग है कमरे में पड़ी रहती है रोटी डाल देते हैं रोटी दे देते हैं खाने के लिए प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक। बाबा नंद सिंह जी कहने लगे दो रोटी तो लोग कुत्ते को भी दे देते हैं। माता की सेवा करते हो कभी उसके चरण दबाए हैं कभी उनसे खुशी ली है उनके पास बैठे हो। कहने लगा पाशा सच बताऊं तो मेरी घर वाली बड़े सख्त स्वभाव की है वो ना खुद सेवा करती है ना मुझे करने देती है प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक। बाबा नंद सिंह जी कहने लगे तू यहां पर लेने क्या आया है संतों के पास डेरों में तेरी खुशियों की चाबी तेरे घर में है तेरी माँ प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक। अपने घरवाली को जाके समझा घरवाली को सुख चाहिए उसको पूछ अगर चाहिए तो अब माता की सेवा करे आज ही सेवा करके देख ले मन बनाए गलतियों की माफी मांगे आज ही सेवा करे माता की गाय दूध देना शुरू कर देगी प्यार से बोले धन गुरु नानक धन गुरु नानक। और तेरे रुके हुए सारे काम चल पड़ेंगे तेरी खुशियों की चाबी तेरी माँ के हाथ में उसकी सेवा कर। उसने घरवाली से जाके बात की घरवाली कहने लगी बाबा जी के वचन है तो मैं जरूर मानूंगी। उसने मन ही मन अरदास करके माफी मांगी गाय के पास जाके बैठी बाल्टी रखी तो गाय ने सारा दूध उतार दिया प्यार से बोले धन गुरु नानक धन गुरु नानक। उनकी प्रसन्नता की हद न रही सिर्फ मन बनाया कि माँ की सेवा करेंगे। अब एक लोटा भर के दूध का जब माँ के पास लेकर गए बेटा और घरवाली तो माँ हैरान है कभी पानी नहीं पूछा आज दूध लेकर आए हो प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक। तो दोनों ने माफी मांगी कि हमसे भूल हो गई बाबा नंद सिंह जी ने हमें से मत बख्शी तो हम सेवा करने आए हैं आगे पिछली भूल माफ कर दो आगे से हम तन मन धन से आपकी सेवा करेंगे।
माँ के आंसू निकल पड़े के धन बाबा नंद सिंह जी महाराज, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये होते हैं संत महापुरुष। लोग कहते हैं, कई कहते हैं, संतों महापुरुषों के पास लेने क्या जाते हैं। संत महापुरुष अपने से नहीं जोड़ते, तुम्हें सही रास्ता दिखाते हैं। प्यार से बोलिए गुरु नानक। कहने का भाव कि माता की सेवा की तो उसके दुख दूर हो गए। घर में माता थी, नित्यनेम भी कर रहा था, दसवंध भी निकाल रहा था, फिर भी सुख हाथ में नहीं आ रहे थे, क्योंकि माता घर में दुखी थी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। तू मेरा पिता, तू है मेरा माता। अगर ये माता है, उनको बचपन से सिखाया गया है a इज इक्वल टू बी, बी इज इक्वल टू सी, देयरफॉर a इज इक्वल टू सी। तू मेरा पिता, तू है मेरा माता, अगर गुरु नानक को कहा है तो गुरु नानक कौन है? माता पिता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। तू मेरा पिता, तू है मेरा माता, तू मेरा शीतला गुरपुरे बच्ची ला।
शाश्वत तू मेरा शही दसवीं कवियो बाज बेनती चौपाई अमरी करो हाथ दे रचा पूरन होए चित के इच्छा तब चरणन मन रहे हमारा अपना जान करो प्रत पारा हमरे दुष्ट सब है तुम कहो आप हाथ दे मोए बचाओ सुखी बसे मोरो परवारा सेवक सिख सब है कर तारा मोर अच्छा निज कर दे करिए सब बैरन को आज संगरिए पूरन होए हमारी आशा और भजन के रहे प्यासा तुम्हें छाड़ कोई और ना क्या जो पर जाओ सो तुम ते पाऊं सेवक सिख हमारे तारी है चुन सत्र हमारे मारी है आप हाथ दे मुझे उभरी है अर्ध काल का त्रास नुवरी है पूजो सदा हमारे पछा यस तुझ जो करियो रचा राख ले मोए राखण हार साहिब संत साहिब प्यार दीन बांध दुष्टन के हंदा हो पुरी ततर दस कंता काल पाए ब्रह्मा बप तरा काल पाए सब जो अवतरा काल पाए कर भीषण प्रगासा सकल काल का किया तमासा जमन काल जोगी शिव कियो वेद राज ब्रह्मा जो थियो जमन काल सब लोक सवारा नमस्कार है ताए हमारा जमन काल सब जगत बनायो देव दैत जग छनि उपजायो आद अंत के अवतारा सोई गुरु समझो हमारा नमस्कार तिस ही को हमारी सकल प्रजा जिने आप सवार सेवकन को शिव गुण सुख दियो सतरन को पल मोहबत कियो कट कट के अंतर की जानत भले बुरे की पीर पछानत चीटी ते कुंजर अस्तोला सब पर कृपा दृष्ट कर भोला संतन दुख पाए ते दुखी सुख पाए साधन के सुखी एक एक की पीर पछान है कट कट के पट पट के जान जब उदकर्क करा कर तारा प्रजा तर्क तब दे अपारा जब अकर्क करत कब सब जेते बदन श्रेष्ठ सब दार है आप आपने बोझ उतार है तुम सब ही ते रहत निरालम भेद भेद अरे आलम निरंकार निर्विकार निर्लम आद अनिल अनाद असंभ तांका मूड उचार तो भेदा को पेव न पाप तो भेदा तांको कर पान अनुमान महा मूड कच भेद न जान महान देव को कहत सदा शिव निरंकार का चिन्हत न पेव आप अपनी बुद्ध है जेती तो पेन पेन तो तुमरा लखा न जाए पसारा कुछ सजा प्रथम संसारा एक रूप अनूप स्वरूपा प्योराव कई पोपा अंडज जेरज से तज कीनी कुछ खान बहो रच देने कहूं कुल राजा हव बैठा समट प्यो संकर बैठा सगरी श्रेष्ठ दिखाए अचंभव आद जुगाद स्वरूप से अंभव अवर अच्छा मेरी तुम करो करो दुष्ट जिते उठवती उत पाता सकल मलेश करो रण काता जे अस तुझ तव सरणी परे के दुष्ट दुख तो हव मरे उर्क जवन पग परे तिहारे के तुम संकट सब तारे जो कल को एक बार ते है आके काल निकटने आए हैं रक्षा होए ताए सब काला दुष्ट अरिष्ट करे तत्काला कृपा दृष्टन जाए निहरो आके ताप तनक मोहरो
और ए तो सिद्ध कर्म सब होई दुष्ट छा छै सके न कोई एक बार जिन तुम्हें संभारा पास ते ताए जिन नर नाम ते हारो कहा दुष्ट लोग ते रहा खड़ग के तुम्हें शरण तिहारी आप हाथ दे ले ओ बारे सर्व डोर मो सहाई दुष्ट लोग ते ले ओ बचाई खड़ग के तुम्हें शरण तिहारी आप हाथ दे ले ओ बारे सर्व डोर मो सहाई दुष्ट दुख ते ले ओ राम कली महला तीजा नंद क्योंकार सतगुरु प्रसाद आनंद पिया मेरी माए सतगुरु मैं पाए सतगुरु का पाया सहज जिसे ते कर्म दिया बनाया राग रे तन परवार परियां शब्द गावने आईया कहे नानक आनंद हुआ सतगुरु मैं पाया हर नाल रतु मन मेरे दुख सब विसारना सब नांग न समरथ स्वामी सुख मनो विसारे साचे साहेबा क्या नहीं करते रहे सदा सिफत सलाह तेरी नाम मन वसावे कहे नानक सच्चे साहिब क्या नहीं कर तेरे सच नाम मेरा आधारो सच नाम आधार विराज पुकार सब गुआया कर शांत सुख मने आयु से अजे निचा सब पुजाया सदा गुरु मानक दा गुरु मेटो जिस दिया ए बढ़ाया कहे नानक सुनो संतो सब तरो पे आरो सच नाम मेरा आधारो वजे पंच शब्द जगर सभागे कर सभागे सब दवाजे कल्ला जिंदर पंच दो तुद वस कीते काल कंड कुमारिया करम पाया तुझने को से नाम हर के लागे कहे नानक तैस को अतित कर अनदवाजे अनंत सनो वट पागे सगल मनोर कुरे पार ब्रह्म प्रपाया त्रि सगले वसुरे मुख रोग संताप तरे सुने सच्चे बाणे संत सजन पैसर से पूरे गुर के जान सुनते मुने कहते पवित्र सतगुरु रहा पर पूरे अंत नानक गुरु चरण लागे चरण लागे गुरु चरण लागे वाजे अनहद तूरे जी आनंद सुनो वड पागियो सलोक पवन गुरु पाणी पिता माता तरत महत दिवस रात दोधारी दाया खेले सगल जगत चंगियाईया बुरियाईया वाचे धर्म हदूर करमी आपो अपनी के नेड़े के दूर जिन्नी नाम ते आया गए मुसकत काल नानक ते मुख उजले केती छुटी ना भुला चुका दिखी मां बख्शनी फतेह बुलाओ वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह शुकराना शुकराना सतगुर तेरा शुकराना सारे बोलो शुकराना शुकराना सतगुर तेरा शुकराना सारे बोलो आज भी तेरा शुकराना कल भी तेरा शुकराना रोज रोज तेरा शुकराना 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 सतगुर तेरा शुकराना सतगुर
हर सुबह तेरा शुक्राना, हर शाम तेरा शुक्राना। सबसे पहले तो उसने हमको मानुख जन्म बख्शे, दे अरोगता बख्शे, फिर हमें गुरु नानक जैसा गुरु बख्शे। फिर उसने हमें संतों का सत्संग बख्शे। सत्संग बोलो श्री। दुनियावी चीजें मिल जानी कोई बड़ी बात नहीं। धनधन बाबा नंद सिंह जी वचन करते थे, थोड़े भागों से पुत्र मिल जाता है, थोड़े भाग हो मकान अपना बन जाता है, थोड़े भाग हो नौकरी अच्छी लग जाती है, पर जब बड़े भाग होते हैं तो सत्संग की ये घड़ी नसीब होती है। शुक्राना करें अपने गुरु का। हे सतगुरु, आपने कृपा करके हमें इस वक्त अपनी शरण में रखा, नहीं तो कोई इस वक्त अस्पतालों में पड़ा है, कितनी पीड़ा सह रहा है, कोई क्लबों में बैठा शराबें पी रहा है, कोई व्यभिचारों में बरत रहा है, कोई कहां भटक रहा है, पर तूने कितनी कृपा की हमारे अवगुणों को ना देखते हुए भी हमको अपने चरणों में जगह बख्शी। कृपा करनी जिस तरह आज बख्शी है ना जगह, इस तरह रोज थोड़ी जी जगह दे दिया, बहुत सारी नहीं मांगते, उच्चारण करो श्री नामदेव जी कहते हैं, भगत नामदेव जी, जहां जहां ध्रुव नारद टेके नैक टिकावो मोरे। हे प्रभु, जहां ध्रुव भगत को रखा है ना, जहां नारद मुनि जी को रखा है, बस उसी सत्संग में ना मुझे भी एक छोटी सी पीड़े जितनी जगह बख्श दे, ताकि मैं चौकड़ा मार के बैठ जाया करूं, लातें फैला के बैठने के लिए, आराम से लेटने के लिए जगह नहीं मांगता, बस थोड़ी सी जगह मांगता हूं कि तेरे चरणों में बैठने की जगह मिल जाए। सत्संग शुक्राना करो। एक नौकरानी राजे के दरबार में रोज झाड़ू दिया करती थी, संत हमारे कथा सुनाते थे, संत सुजान सिंह जी। राजे को तरस आ गया, बिचारी बुढ़ी हो गई है, उसने एक कीमती सुच्चा लाल दे दिया, उसको फेंक दिया, वो पल्ले से बांध के घर ले गई। राजे ने कहा चलो इसकी गरीबी कट गई, अब ये झाड़ू नहीं देगी, सुख से बाकी का जीवन निर्वाह करेगी, बहुत धन मिल गया इसको, सुच्चा लाल दे दिया। तो राजे ने क्या देखा, अगले दिन सुबह वो नौकरानी फिर झाड़ू दे रही है। पूछा अरे तुझे कल इतना कीमती लाल दिया, तो आज फिर झाड़ू देने आ गई, अभी तेरा पेट नहीं भरा?
बोली नहीं महाराज ऐसी बात नहीं है, धन तो बहुत मिल गया, साथ पुश्ते बैठ के भी खाएं तो ना खत्म हो, पर मैं तो झाड़ू इसलिए देने रोज आती हूँ, आज भी दे रही हूँ कि जिस झाड़ू देने की कृपा से मुझे लाल मिला है वो झाड़ू कैसे छोड़ दूं। तो तेरे दरबार में कोई एक लाल है पता नहीं फिर कब कृपा कर दे। तो हमारे संत बोलते थे भाई ये गुरु का शुक्राना नहीं करने आया, इतनी दातें गुरु से ले ली, मानुख जन्म भी ले लिया, श्वास भी ले लिए, देरोक्ता भी ले ली, धिया पुत्र भी ले लिए, मकान भी ले लिए, मोटर गाड़ियां भी ले ली, फिर एक बारी शुक्राना नहीं करने आया तो अकल तो नौकरानी जैसी भी ना रही ना भाई, इतनी अकल तो रख लो। एक छोटे से बच्चे को चॉकलेट दे दें वो भी प्यार से कह देता है अंकल थैंक यू। तो तुम्हें गुरु नानक, तुम्हें परमेश्वर, तुम्हें सतगुरु इतना कुछ दे रहा है, सुबह उठ के एक बारी तो कह दियो शुक्राना शुक्राना सतगुरु तेरा शुक्राना। आज भी तेरा शुक्राना, कल भी तेरा शुक्राना, आज भी तेरा शुक्राना, कल भी तेरा शुक्राना, रोज रोज तेरा शुक्राना, सतगुरु तेरा शुक्राना। मीठे मीठे पदार्थ खाने वक्त तो शुक्राना कर दे, क्योंकि ये जीवन है कभी पाना भी मनन का समा आ जाता है। बोलो श्री वाहे। लुकमान हकीम हुए हैं बहुत बड़े, उसको मंडी में से मालिक खरीद के लाया, गुलामों की मंडी से लुकमान हकीम को, छोटा सा था तो मालिक कहने लगा लुकमान आज मुझे मन करता है मैं खरबूजा खाऊं लेके आओ। तो वो गया ले आया, मालिक के आगे रखा, मालिक ने जब खरबूजे को काटा फाड़ी मुंह में डाली बड़ा कड़वा, सारे खरबूजे मीठे नहीं होते, इसलिए संगत में भी सारे सेवादार मीठे नहीं होते, कई कड़वे भी होते हैं। बोलो प्यार से श्री वाहेगुरु। तो जब उसने फाड़ी मुंह में रखी तो बड़ी कड़वी, तो थोड़ी सी भी अंदर ना जाए उसने बाहर जाके थूक दी, और जितना खरबूजा बाकी था खाना मालिक ने अपने गुलाम को दे दिया, बोला ये तू खा। तो उसने मालिक के चरणों में बैठ के सारा ही खरबूजा इतने प्यार से खाया जैसे मिश्री से भी मीठा था। अब ध्यान देना, तो मालिक कहने हैरान हो गया, अरे लुकमान तुम्हें ये कड़वा नहीं लगा। बोला मालिक जब तू रोज मीठे मीठे पदार्थ देता था तो आज कड़वा दे दिया तो क्या हुआ, वो भी तो तेरे ही हाथों से आया है, वो भी मुझे मीठा है। तो गुरु के भाणे को मानना यह सच्ची भक्ति उसी की है जिसने गुरु के भाणे को मीठा करके मनाया है, शुक्राना किया। गुरु अर्जन देव जी ततियों लोगों पे भी बैठ के कह रहे हैं तेरा किया मीठा है। हम तो कहते हैं सुख हमें दे, दुख हमारे पड़ोसी को दे दे। उच्चारण करो श्री, नहीं ये भक्ति भाव नहीं, ये प्रेम भावना नहीं है गुरु की तरफ। जब प्रेम भावना होगी गुरु से तो सबके लिए सद्भावना होगी, सद्भावना के साथ शुभ मनोकामना होगी, शुद्ध मनोकामना के बाद त्याग होगा, त्याग के बाद प्रेम प्राप्त होगा। उच्चारण करो श्री वाहे। तो गुरु कृपा करे आप सभी संपन्न रहें, गुरु नानक मेरा करे आप सबको संपन्न रखे, संपन्न के साथ आपको प्रसन्न भी रखे, नहीं तो धन पराधार्थ बहुत मिल जाते हैं पर प्रसन्नता नहीं होती मन में। उच्चारण करो श्री। बड़े बड़े अमीर देखे हैं, पूछा भाई ये कितना अमीर है, बोला जी 16,000 करोड़ रुपया है, और शक्ल उसकी ऐसी है जैसे 3 दिन से रोटी नहीं मिली, ऐसे मुख मुरझाए।
धन से खुशी नहीं आती, नाम जपने से चेहरे पे खुशी आती। चारण कर श्री राम। तो आप सब संपन्न रहें, हरे भरे रहें, फले फूले रहें, साथ में संपन्न के साथ प्रसन्न भी रहें, प्रसन्न के बाद परपन भी रहें। परपन का मतलब है अपने गुरु से जुड़े रहें और करते रहें उसका शुक्राना। शुक्राना सतगुरु तेरा शुकराना, सतगुरु तेरा शुकराना, सतगुरु तेरा शुकराना। जय गुरु जी की। अब हम मंत्र जाप करेंगे। Guruji Sadhana
जय गुरु जी की।